हेलो एवरीवन, आई होप यू आर डूइंग ग्रेट। आज अपने बात करते हैं वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट मेडिसिन इन दी होम्योपैथी, ट्यूबरकुलिनम 1 एम। ट्यूबरकुलिनम 1 एम किस केसेस में ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देती है? अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री में ट्यूबरकुलोसिस या अस्थमा पाया जाए। सेकंड है, बच्चों को बार बार कोल्ड कफ या एलर्जी हो रही है। थर्ड वन है कि उनको नाइट में ज़्यादा कफ आ रही है। उस केसेस में आप इंटरकरेंट मेडिसिन ट्यूबरकुलिनम देके उसके बाद आप कंस्टिट्यूशनल मेडिसिन देंगे तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। थैंक यू।